हे एवरीवन, वेलकम टू गाइस 2000 के सारे। तो फाइनली हम बैक विद द वीडियो और आज मैं जा रहा हूं करोल बाग आपके लिए कंटेंट शूट करने। बहुत ही तगड़ा कंटेंट आने वाला है आज। तो उससे पहले गाइस आई रिसीव फ्यू प्रोडक्ट्स फ्रॉम ज़ैप कंपनी। जैसे कि आपको पता है ज़ैप के स्पीकर आते हैं, मोबाइल होल्डर आते हैं, काफी कुछ आता है। तो मैं आपको एक बार प्रोडक्ट्स दिखाता हूं। तो गाइस दीज आर द प्रोडक्ट। एक मेरे हाथ में है मोबाइल स्टैंड ज़ैप कंपनी का, काफी अमेजिंग क्वालिटी है इसकी। अगर मैं आपको दिखाऊं तो आप ये देख सकते हो, थोड़ा सा यहाँ पे शाइनी का पूरा टेक्सचर दे रखा है, तो काफी अमेजिंग है। और ये है पोर्टेबल छोटा सा स्पीकर जो कि बहुत क्यूट है। अगर आपको इसको बकल में लगाना है बकल में भी लगा सकते हो, अगर आपको इसको किसी ग्लास में चिपकाना है ग्लास में भी चिपका सकते हो। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ, कूपन कोड दे रहा हूँ गाइस। कूपन कोड यूज करोगे तो यार वैम्पवीडियो की फैमिली है तो ऑफ तो मिलेगा ही। हाय सुपर बाइक लवर्स, एक बार और आज आपके अपने गोल्डी भैया विशेष के चैनल के ऊपर आपको ये बताते हुए कि गोल्डी भैया कौन है। कमिटमेंट है, विशेष के चैनल पे खड़े होकर बोल रहा हूँ, बैक मार गया तो आधी मूंछ काट देना चाहो। इसके चैनल बोल रहा हूँ, आज तक किसी यूट्यूब के चैनल पे नहीं बोली, एक नहीं है। यहाँ मेरा विशेष हंसेगा क्योंकि ये सच्चाई है। बहुत से लोग बोले थे कि यार भाई सुपर बाइक्स की और वीडियो देखनी है, किसी अच्छे शोरूम की वीडियो देखनी है। तो आज मैं आया हूँ गोल्डी भैया के पास। गोल्डी भैया क्या हाल है? ऐसे विशेष सबसे पहली वीडियो हमारी आपके साथ आ रही है। बिल्कुल पहली वीडियो डल रही है और मेरे लिए बड़ी सौभाग्य की बात है कि मैं विशेष के चैनल पे आ रहा हूँ, क्योंकि मैंने इसको रिक्वेस्ट भी करी थी आज से लॉकडाउन होने से पहले कि यार विशेष टाइम निकाल और एक बार सुपर बाइक्स वर्ल्ड को भी कवर कर। तो इसने कहा भैया मैं कोशिश करता हूँ, लॉकडाउन खत्म होते ही मैं आपके पास आता हूँ। तो ये मेरे पास आज आया है। तो हाय सुपर बाइक लवर्स, एक बार और आज आपके अपने गोल्डी भैया विशेष के चैनल के ऊपर आपको ये बताते हुए कि गोल्डी भैया कौन है, क्यों इसके चैनल पे फर्स्ट टाइम आ रहा हूँ। वैसे मुझे पता है इसके सब्सक्राइबर थोड़ा बहुत मुझे जरूर जानते होंगे, प्यार भी करते होंगे, लेकिन एक बार मैं अपनी जुबानी बताना चाहता हूँ, मैं आपका वो गोल्डी भैया हूँ जो ना हराम खाता है ना हराम खिलाता है। विशेष अपने दिल में कोई भी क्वेश्चन है आप पूछो यार। तो भैया सबसे पहले मेरे को बायबैक पॉलिसी का बहुत हुआ था बीच में यार, थोड़ा सा बायबैक का ना हमारे हिंदुस्तान में बहुत चलता है। मेरी अपनी भी वीडियो बहुत अच्छी चली बायबैक वाली। बायबैक विशेष बेसिकली क्या होता है, आज आपने मेरे से कोई भी बाइक परचेज करी, सपोज आपने गाड़ी मेरे से 10 लाख रुपए की ले ली, आपका शौक है कि आपने बड़े पैसे ना इकट्ठे कर रखे हैं अपनी लाइफ और अपने फ्यूचर के लिए, लेकिन अभी फ्यूचर पे वो पैसा लगाने के लिए आपके पास 2 साल है। आप चाहते हो कि मैं गोल्डी भैया आपसे 10 लाख की एक चीज ले लूं, अपना शौक पूरा कर लूं, 6-8 महीने चला के एंजॉय करूं, मेरा पैसा जो आप वीडियोस में बोलते हैं 1 लाख रुपए कट करके आप रिटर्न दे देंगे, भैया ये रियलिटी है कि नहीं है या ये सिर्फ बातें हैं? तो भाई मैं इसके चैनल पे ये चीज़ बताना चाहता हूँ कि आज 10 लाख रुपए तक की कोई भी डील आप मुझसे लेते हैं, मैं देते समय गाड़ी की वीडियो बनाता हूँ। वीडियो के अंदर टायर से लेके पूरा वॉकआउट होता है कि भाई आज फलानी डेट को आपको ये गाड़ी दी है, 6 महीने चलाओ, 8 महीने चलाओ, 1 साल चलाओ। मुझे पीरियड नहीं मारता, मुझे किलोमीटर नहीं मारते, मुझे मारती है कंडीशन। क्योंकि सुपर बाइक्स में मॉडल नहीं बिकता, सुपर बाइक्स में कंडीशन बिकती है कि किस कंडीशन की बाइक गई थी और किस कंडीशन की बाइक वापसी आई। भाई 10 लाख तक 1 लाख रुपए, 10 लाख से ऊपर 20%। कमिटमेंट है, विशेष के चैनल पे खड़े होकर बोल रहा हूँ, बैक मार गया या ये बोल दिया गाड़ी वापसी देने आया तो भाई इसके तूने टायर उड़ा दिए, तूने इसके शॉकर तोड़ दिए। झूठ इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि वीडियो बनी हुई है। No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star. Didn't even get to cross. तो गाइस ये तो आपको पता चल गया गोल्डी भैया कौन है, करोल बाग में शोरूम है, ये भी आपको पता है। तो भैया आप बायबैक भी पता चल गया। अब हमारा थोड़ा सा लाइनअप का बताओ, कोई कौन सी बाइक्स अपने पास अवेलेबल है? विशेष मेरे पास लाइनअप के अंदर इशू क्या है कि मेरे पास नियर अबाउट 8-10 इंट्रूडर्स 24 आवर्स होती हैं, 11-12 हायाबूसास में रखता ही रखता हूँ। क्या बात है। इससे कम मेरे को ना रात को नींद नहीं आती अगर एक हायाबूसा बिकती है और जब तक मैं एक ले ना लूँ ना, मुझे ऐसा लगता है यार पता नहीं मेरे घर से मेरा एक बच्चा कोई ले गया उठा के। सही बात। तो मेरा को नेचर, मैं अपने बच्चों से ज्यादा अपनी बाइकों को प्यार करता हूँ। तो मेरे पास नियर अबाउट हायाबूसास 2009 से लेके 19 तक के मॉडल्स मिल जाते हैं।
17, 18, 19 मॉडल जो है, ये 3 मॉडल ऐसे हैं जो मेरे को ऑन डिमांड पे ढूंढ के देने पड़ते हैं क्योंकि बहुत कम मिलते हैं। इससे पहले के मॉडल 13, 14, 12 सब मेरे पास खड़े हैं लाइनअप 2-4 बाइक मैं आपको भी दिखा भी रहा हूँ। इंट्रूडर भी अभी आपकी नजर भी 7-8 इंट्रूडर तो यही शोरूम पे खड़ी है जो आपने अभी अपने वॉकराउंड में दिखाया। तो भूसा पूरी खड़ी है, पूरा लाइनअप लगा हुआ है। 8.5 लाख रुपए से शुरू हो जाती है भूसा। 2009-10 मॉडल, 11 मॉडल भी आ जाता है अकॉर्डिंग टू कंडीशन, नॉट अ मॉडल। ऐसे ही करते करते 12 मॉडल भी है जो 9 लाख, 8.5 लाख, 9.25 लाख की रेंज में मिलती है। ऐसे फिर जब 13-14 का आ जाता है उसमें आ जाता है एबीएस ब्रेम्बो। अच्छा। क्योंकि 13 मॉडल सितंबर के लास्ट में एबीएस ब्रेम्बो आ गया था। अच्छा, तो ब्रेम्बो गाड़ी में 50 से 1 लाख रुपए का डिफरेंस आता है। कहने वाले जो मर्जी बोले, हम आपके चैनल पे वो चीज दिखाएंगे, वो चीज बताएंगे जिसको कल हम ऑनर कर सकें। आपकी सब्सक्राइबर मुझे कॉल करें कि गोल्डी भैया विशेष के चैनल पे देखा था आपने 2012 के 8.5 लाख बोले, आज मैं आपको कॉल कर रहा हूँ और आप कह रहे हो गाड़ी बिक गई। मेरे यहाँ झूठ का काम नहीं होगा। जो रेट और जो प्राइस और जो रियलिटी मैं बोलूंगा, जिस वक्त भी आपका कोई भी इंसान या आदमी मुझे कॉल करेगा, मैं उस चीज पे ऑनर करूंगा। ये मेरी कमिट है। क्यों? 12 मॉडल की 4 खड़ी हैं, 14 मॉडल की 3 खड़ी हैं, एक नहीं है। यहाँ मेरा विशेष हंसेगा क्योंकि ये सच्चाई है। मेरे पास एक गाड़ियों के 4-4 मॉडल खड़े हैं। तो मैं ये नहीं बोलूंगा अरे यार वो 16 मैंने तेरे को दिखाई थी, 10 लाख रुपए बोले थे तो आज मेरे पास गाड़ी नहीं है। क्यों? वो तो बिक गई। भाई मेरे पास 16 की भी 3 खड़ी है। तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है प्यारे दोस्तों। सारी बातें होंगी, लाइनअप भी बता रहा हूँ। अभी तक जिसने मेरे भाई के चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा ना, प्यार से हाथ जोड़ के बदमाशी से सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि बनता है। ये आप लोगों के लिए, मेहनत के लिए। आपको पता है बैनली अपनी बैनली की भी आपको वीडियोस दिखाता है, एक चीज बताता है, टायर डलवाता है, कोई जरा सी मेहनत करता है, कहीं राइड मारता है, एक चीज दिखाता है। इसके चैनल पे अगर ये आपको कंटेंट दे रहा है तो उस चीज को समझो। भूसा सारी बता दी, इंट्रूडर सारी बता दी, ढेर लगा पड़ा है। एक गाड़ी की डिटेल चाहिए वो भी ले लो। 14R खड़ी है, 16 खड़ी है, 1270 आस्किंग है ऑन टेबल। इसके नाम पे क्या पता 11 की दे दूं, क्या पता 8 की दे दूं, डिपेंड्स ऑन टाइम। मजे लेने हैं, कमेंट करो। ये कमेंट पड़ेगा, गंदा कमेंट होगा डिलीट कर देगा। अच्छा कमेंट होगा आपको रिप्लाई मैं भी दूंगा इसके चैनल पे, ये भी देगा। कोई भी क्वेश्चन और माइंड में है मेरे से पूछ सकता है तो बिंदास हो गए। 600 सेगमेंट की भी गाड़ियां खड़ी हैं, ये 650F खड़ी है, ये 675R खड़ी है। मैं वही, मेरा यही क्वेश्चन था कि क्या 9 लाख 10 लाख रुपए की बाइक है या नीचे की भी, मतलब अगर कोई 5 लाख रुपए लेके आ रहा है, 4.5 लेके, मैं गाड़ी दे के भेजूंगा, खाली हाथ नहीं भेजूंगा। जुबान मतलब सारे सेगमेंट की बाइक, सारे Z800 मेरे पास कावासाकी की खड़ी है, Z900 मेरे पास खड़ी है, Z1000 मेरे पास खड़ी है। भाई कहां से लाएगा? 800, 900, 1000 तीनों अगर एक टाइम पे ना दिखा दूं तो आधी मूंछ काट देना चाहो। इसके चैनल बोल रहा हूं, आज तक किसी यूट्यूब के चैनल पे नहीं बोली। क्या मतलब काफी सारी बातें तो हो गई। एक बार लाइनअप को देख लेते हैं, क्या मॉडल है, क्या प्राइस है। जो मेरे यहाँ पर सामने खड़ा शोरूम है, आप उसका लाइनअप थोड़ा सा दिखा दो। ये मेरे पास 2010 मॉडल खड़ी है, 0001, 3rd ऑनर है, दिल्ली नंबर है, लीगल बाइक है, ऑस्टन रेसिंग के एग्जॉस्ट कॉपी लगे हुए, ओरिजिनल नहीं लगे हुए। आस्किंग प्राइस 9 लाख रुपए है, ऑन टेबल नेगोशिएबल है। भैया एक क्वेश्चन मेरा ये था, आपने इस बाइक में लीगल क्यों बोला? सर बेसिकली क्या हो रहा है आजकल यूट्यूब पे ना ड्रामा चल रहा है ग्रे मार्केट। ठीक है, तो मैं चाहता हूं कि ग्रे मार्केट, और मैं लोगों को एक चीज ये भी इसके चैनल के माध्यम से समझाना चाहता हूं, कोई भी बाइक दिल्ली नंबर होती है ना, ठीक है, कमेंट करने वाले कमेंट्स करते हैं लेकिन उनको समझ नहीं है। दिल्ली नंबर बाइक मैं कई वीडियोस में और कई सालों से बोलता आ रहा हूं, जब से काम कर रहा हूं, दिल्ली नंबर बाइक एक भी मुझे ग्रे मार्केट प्रूफ कर दोगे, हायाबुसा इसके चैनल पे गिफ्ट करूंगा मेरे को। साथ खड़े होंगे, नहीं इसको नहीं करूंगा, उसको करूंगा जो प्रूव करेगा, क्योंकि ये प्रूव कर नहीं सकता है, जानता है दिल्ली नंबर बाइक लीगल होती है। बिल्कुल सही, इसलिए मैं वर्ड लीगल का यूज कर रहा हूँ यहाँ पर। चलो ठीक है, भूसा हो गई। उसके बाद हमारे पास 650F खड़ी है, 2016 मॉडल है, 2nd ऑनर, दिल्ली नंबर, लीगल बाइक, SC प्रोजेक्ट का इसके अंदर एग्जॉस्ट लगा हुआ, छोटा छोटा सामान लगा हुआ। आस्किंग प्राइस 6.25 लाख रुपए है, ऑन टेबल नेगोशिएबल। लो और क्या चाहिए? ऐसी 14R खड़ी है, 2016, 1st ऑनर, दिल्ली नंबर, 14,000-15,000 किलोमीटर चली हुई गाड़ी। आस्किंग प्राइस 1270, ऑन टेबल नेगोशिएबल। तेरे नाम पे 21,000 रुपये अलग से। क्या बात है, ये तो ऑफर चल गया है, 21,000 रुपये चल रही है। 21,000 खड़ी है, 2016, 2nd ऑनर, दिल्ली नंबर, लीगल बाइक, SC प्रोजेक्ट इसमें भी लगा है। कंफ्यूजन हटा देना प्यारे दोस्तों दिमाग से। आज तक इसके चैनल पे ऐसे बम किसी ने नहीं फोड़े जो मैं आज यहाँ पर गोला बम फोड़ रहा हूँ। तो इसका आस्किंग प्राइस 675 मॉडल है, 675 ही हमारी आस्किंग है, ऑन टेबल नेगोशिएबल। इसके थ्रू आओगे 21,000। अब आ जाते हैं हमारी प्यारी बूटी 2017, भरे पेट की गाड़ी, भरे सामान की गाड़ी। इतना सामान इस गाड़ी में लगा कि दिल्ली में दूसरी गाड़ी नहीं हो सकती। पावर कमांडर से लेके स्कॉर्पियन के एग्जॉस्ट लेके एक एक चीज, रेनबो की स्क्रीन, क्या क्या लगा है, फ्रेम स्लाइडर्स लगे हैं, नए टायर्स डले हुए, अभी आपको छोटे भाई ने सिनेमैटिक्स में दिखाए। इसका जो आस्किंग प्राइस है 12,70,000 रुपये है,
ऑन टेबल नेगोशिएबल है। फटाफट से इसका चैनल सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो, शेयर कर दो, क्योंकि आने वाले दिनों में ऐसे ऐसे जलजले लेके हम दोनों आ रहे हैं इसके चैनल पे। इतने तकड़े वाले लाइनअप दिखाऊंगा कि 10 हायाबुसा, प्रॉमिस कर रहा हूं, जुबान दे रहा हूं गोल्डी विशेष के साथ खड़े होके, 10 हायाबुसा की अगली वीडियो दिखाएगा आपको, जिसके अंदर 10 हायाबुसा इकट्ठी खड़ी होंगी और आप कहोगे मजा आ गया विशेष, ऐसा तूने लाइनअप दिखाया। और ऐसे ही 8 इंट्रूडर का लाइनअप दिखाऊंगा। थोड़ा सा लॉकडाउन खुल ले दो, क्योंकि इस वक्त सब बच्चे, हर बंदा अपने घर परेशान है, हम बिजनेस नहीं करना चाहते। आज करोल बाग आया था किसी काम से, तो आ गया मेरे पास मेरी रिक्वेस्ट पे, और आपको ये कंटेंट दिखा रहा है, दे रहा है, सोच समझ आता। हम लोग बार बार नहीं आ पाते भैया के पास। मैं खुद 2 महीने बाद आया हूँ। भैया ने लॉकडाउन में भी 3-4 वीडियोस डाली हैं, आप लोगों के लिए रिस्क उठाया, शोरूम में आए, तो वही है कि अपना दिखाने के लिए स्टॉक। भैया ने अपना एक चैनल खोला है, तो अगर भैया को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो यार क्यों बैठे हो, मेरा भी करो। दोनों भाइयों को बनता है, जहाँ इसका करो पहले, बाद में मेरा नीचे से छोटा बटन दबा देना, सुपर बाइक्स वर्ल्ड गोल्डी भैया। वैसे तो यूट्यूब पे गोल्डी भैया टाइप करोगे, सबसे ऊपर नाम तुम्हारे भाई। वैसे तो यूट्यूब पे अगर जलजला टाइप करोगे तो सबसे भैया गोल्डी भैया आएगी, गोल्डी भैया आएगा। चलो भाई, प्यार की झड़ियां लगी रहेंगी, ये मोहब्बत हम आपको ऐसे बांटते रहेंगे।